भाई सोनू ट्रैक्टर ले आया, ये मस्टैंग खड़ा अपना टॉचन किंग तैयार होना है, वेट ले आए 4 प्लेट मंगवाई जॉन्डियर की। बड़ा सांग वांग वेट सारा चढ़ाया कर यार, रेडी कर दिया। कितना ट्रैक्टर लेकर आए सोनू वाला। मनो क्यों रे यू तैयारी फुला फुल तैयार ओपन लो टीम केड़ी लो गया इसका इसके यहाँ 5-7 टूटल लिए खलीफा अरे तो हो गए वेट दौड़ती है थी दो जिंदे खवेटे लेकर ना हुआ है आजा दे दादा पूरी छोड़ दे ना सिस्टम पूरी पड़ जाएंगे बूझ लियो वेट तो बहुत दूर हो गया अगले भी दिनों को अगले ले जाओ हां अगले में ये नहीं चलता बंदे डाल के चले बूढ़े में जा हुआ चलो भाई चल पड़े आगे जाकर दिखाऊंगा टोचन करेंगे दो घंटे के साथ वेट वाट की सेटिंग नहीं पता। चलो भाई एक बार कांडे चला कांडा करवा ला फिर टोचन करके देखूंगा नौ घंटे के साथ। चलो चलते हैं। लो भाई अपना कांडे चढ़ा दिया देखो वेट कितना है 29-20 लैंड मार देख लो 29-35 है। ओए हटाइए हटा लो सारे 29-5 है 29-5 हाँ 15 किलो में तो कुछ नहीं होता। थोड़ा कर लें खड़ी होगी 25 पूरा राइट 25 सोन वाले 35 चलो एक्सल तोड़ रखे इधर नुआर नीचे टकरी सोनू की बैटरी टायर थी थोड़ा खुल का चल रहा सोनू कर दिया। तेरा टारा फिरकी बनाओ सबकी तेरा टारा फिरकी बनाओ सबकी तेरा टारा फिरकी बनाओ सोनू मम्मी ये फोन कर दे ट्रॉफी पक्की है यार 1.5 क्विंटल फल तो नहीं आ जाती नाले पर 4 30 का है वो ये 26-24 का पाव होगा 26 को करे हो लिपट देख दो
ड्रायव्हर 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 वाला सामान आज कर ले। या व्हिडिओच्या म्हणजे खडी टोक करतो। बाहर तोड़ोगे बासड़ा तैयार हो लिया पूरा। क्या रिस्पॉन्स है? क्या रिस्पॉन्स है? टोचन में जाओ मौसम ना किंग जैक किसका? वाला टोचन ना किंग जैक। हट रहे हैं तो बढ़िया हाल है। गाना दूर हो ले।
यार पूरी गुड्डी लागून आहे की तो पूरी स्किल लाग रही हाँ? पूरी स्किल लाग रही पूरी स्किल लाग रही तो परफॉर्मेंस ठीक है रहेगा हाँ ले जा रही उनतीस क्विंटल इसमें 29 होलैंड में बंद हो गया ज़्यादा स्लो कर दी ज़्यादा स्लो कर रखी जमा ज़्यादा हो गया